दोस्तों जल्दी से ऊपर चलते हैं, एक मसला हो गया है, बाबा आवाज़ें मार रहे हैं तो जल्दी से ऊपर चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं को भी ज़्यादा आज की वीडियो में आपके साथ आज की वीडियो में आपको बताने लगा हमारे आज कुछ एक्सपायर हो गया। जल्दी से देखते हैं, बाबा ऊपर से आवाज़ें मार रहे हैं। अब कवर है ना, इस कवर को उतार दे तो कैमरा अच्छा नहीं आता, मगर कैमरा बड़ा अच्छा है, ऐसे साफ़ कर लेते हैं इसको। मगर यार पता नहीं क्या हमारा अल्लाह का ना करे कि कोई बड़ा नुकसान हुआ हो, और मुझे लगता है कोई वजह है, वो बाबा एक्सप्लेन कर देंगे आपको पूरी। फिर बिस्मिल्लाह करते हैं, अंदर घुसते हैं। एक बच्चा मर गया, एक बड़ा पीस मर गया है। किसका? ये अल्बिनो लवबर्ड का। दोस्तों यार तो बड़ा नुकसान हो गया। आपको इसके रेट तो वैसे ही पता है कितने ज़्यादा जान है बेचारा। अब पैर ख़राब हो गया हमारा, इस तरह एक पैर ख़राब हो गया बाबा हमारा एक। हाँ, ये इसका ना वो नीचे जाली के अंदर ना पर फंस गया था इसका। किसका? यही मेरे ख्याल है कि मेल है। अल्बिनो लवबर्ड का ये बच्चे का आज हमने वो उतार दिया था बॉक्स, तो मेरा ख्याल है माँ बाप ने फीड ही नहीं करवाया। दोस्तों देखें, थोड़ी सी गलती होती है नुकसान हो जाता है। अभी बेचारा सा नुकसान हो रहा है, अल्लाह इसे शिफा दे, लंबी ज़िंदगी अता कराए। ज़्यादा इसको भी न्यू जगह सेटल करा यार, तुम हैवी रहना, तुम्हें एक दिया ना, ये तुम खाते रहना। और दोस्तों हमारा शर्ट तो वैसे पूरा सही है, अफसोस है काफ़ी इसका कि क्या नाम है, हमारा लवबर्ड हो गया है दूर। मैंने बस वीडियो जो अब बनानी थी ना, आज मैंने बनानी थी, वो मैंने बनानी थी कि शर्ट की सेटिंग करनी, सेटिंग चेंज या वो दिखाऊँ। मगर दोस्तों अपना क्या नाम है गर्मी के लिए क्या कुछ करना है, मगर वो गर्मी नहीं आते साथ गर्मी में देखें, हमने देखे कूलर लेके आए, AC लेके आया वहाँ पे देखें, और ये देखें फिर हमारा नुकसान शुरू हो गया। गर्मी में तो बहुत होता है, बस अल्लाह हमारे परिंदों को वो दे, शिफा दे। बाकी जो है ना बाबा जल्द से जल्द इंशाल्लाह अपने तोतों को सेव करना चाहेंगे, तोतों को सेव करेंगे। क्या नाम है कि ये सारा जो है ना, ये और कुछ इससे ज़्यादा इंशाल्लाह ना हो कि हमारे क्या नाम है शेड में इससे ज़्यादा कुछ और नुकसान ना हो। और वैसे तो सारा क्या नाम है बर्ड्स तो अच्छे जाने हैं। आपको गोल्डन के बच्चे भी देखे कितने ज़्यादा हैं, कुछ 50-60 बच्चे होंगे ना, 50 बच्चे हैं। काफ़ी प्राइस बनती है उनकी भी, इंशाल्लाह ये भी बिकेंगे। तो जैसे हमने पिछले साल गोल्डन के शायद बच्चे बेच के शेड करा था ना, इंशाल्लाह ऐसे ही कोई और बड़ा निज़ाम हो, शायद कोई हम ले आए। वैसे बाबा को शौक़ है मालाकंड का, शायद वो आ जाए, कुछ भी नहीं अभी पता। कुछ लाना है बाबा आ गए, अल्लाह की मर्ज़ी है। शौक़ तो बड़ी हैं, बड़ी चीज़ों का शौक़ है कि ये भी होना चाहिए, ये भी होना चाहिए। वैसे कोई आपको बड़ी प्राइस में कोई कौन सा तोता बताया अच्छा? तो था इनको कि रिंग निकलाने का इरादा है हमारा। रिंग ने ज़्यादा प्राइस का, और मालाकंड का नहीं सोचा? मालाकंड का भी है, मगर मालाकंड एक एक्सपेंसिव तोता है। काकाटू में है एक नस्ल है मालाकंड नाम नहीं है उसका, बेसिकली मलुकैन है। तो यहाँ पे चूँकि हमारा एक पाकिस्तान के सिटी का नाम है मालाकंड, तो लोग उसको जो है ना मलुकैन के बजाय मालाकंड कहना शुरू कर सकते हैं। अच्छा हाँ, उसका नाम मालाकंड नहीं है, मलुकैन। और ग्रे पैरेट का बिल्कुल ख़त्म? नहीं, ग्रे पैरेट भी रखेंगे, क्योंकि ग्रे पैरेट के हम ब्रीडर रहे हैं, और अल्लाह का शुक्र है कि पाकिस्तान में चौथा नंबर मेरा था ग्रे पैरेट की ब्रीड में पूरे पाकिस्तान में। तो जिस चीज़ में अल्लाह ने इज़्ज़त दी हो उसको कोई भूलता है। तो मेरी इज़्ज़त जो है वो ग्रे पैरेट की वजह से है। तो इंशाल्लाह ग्रे पैरेट भी लाएंगे। तो मालाकंड की प्राइस क्या होगी? मालाकंड की इस टाइम तकरीबन कोई 6 लाख के राउंड अबाउट होगी। सस्ता हो गया? सस्ता नहीं है, पहले तो भी सस्ता हुआ करता था, 18,000 रुपये का पेयर, 20,000 रुपये का पेयर। तो वो आपको पता है कि 6 लाख रुपये कहाँ और 18,000 रुपये कहाँ।
अच्छा, तो कोई बाबा ऐसा कोई बर्ड दो लेके तो आओ। बस जाए अल्लाह को मंजूर होगा आ जाएगा। ये सनकनौर तो है तो बड़ा एक्सपेंसिव बर्ड है काफ़ी, ये सनकनौर बेचारा, मगर उसकी मादी जब से गई है ना, अफसोस ही है बेचारे को। और अकेला है, कोशिश तो करते हैं जल्दी रिकवर करें, मगर आपको पता है कि क्या जाता है को हो जाती है ऊपर नीचे वैसे ही, मगर लाने को तो एक दिन में भी आ जाए, मगर कुछ ऐसा कुछ ढूंढ रहे होंगे जिसकी वजह से नहीं आ रहा। मगर इंशाल्लाह शायद ये जो बच्चे जाएं तो ये सनकनौर की फ़ीमेल आ जाए इंशाल्लाह। देखिए वैसे प्यारा कितना ये हमारा सनकनौर, एक्सपेंसिव बर्ड है काफ़ी, और काफ़ी हाई प्राइस का है ये हमारे पूरे शर्ट में। और बीनो है, बुर्की है, देखिए हम जो नए बर्ड ला रहे हैं, गोल्डियन लाए हैं, उनका भी कुछ नहीं बना। अल्लाह खैर करे हमारे पूरे शर्ट का क्या नाम है, ये रूबीनो भी नहीं कुछ कर रहा। और वैसे गोल्डियन जो है ना हमारी इंशाल्लाह माशाल्लाह से हर साल अच्छी ब्रीड रहती है। अगर हम इन चीज़ का अफसोस रहेंगे तो हम इनकी खुशी भी बनाएंगे, क्योंकि सारे देखें लव बर्ड के कितने बच्चे हैं माशाल्लाह से, ये देखें कितने ज़्यादा हैं, इसकी भी हम खुशी बनाएंगे। हम अपने गोल्डियंस की भी खुशी मनाएंगे कि गोल्डियंस में इतने, हम अपने पाइट डक की भी खुशी मनाएंगे कि इतना कुछ है। मगर जहाँ पे नुकसान है तो वहाँ पे घाटा भी होता है, और क्या नाम है, सारा कुछ तो अपने साथ साथ तो चलता रहता है। और हमारे कितने कम से कम बाबा 2 साल हो गए हमें रखे हुए स्टार को। 2 साल में देखें अब पहली दफ़ा स्टार ने भी ब्रीड करा है, कुछ एक्सपीरियंस देखा है, किसी से कुछ एक्सपीरियंस लिया है, पर कैसे कुछ करके शायद उसका बड़ा किया है, तो जाके उन्हें दिया है। ब्लू के बच्चे आपको बहुत एक्सपेंसिव, ब्लू गोल्डियन बहुत एक्सपेंसिव है, एक नाम होता है गोल्डियन वाले का। जैसे मैं ना एक दिन जा रहा था कि क्या नाम है, एक मैं अपने ना यही इलाके में ना एक है अच्छा बड़ा सा उसका है ना, बड़े से उन्होंने बड़े तोते रखे हैं, उधर मैं गया तो ना वहाँ पे जैसे ही मैं जाकर खड़ा हुआ ना, तो मैंने उनसे वैसे ही लव बर्ड का ना एक फिशरी का ना जोड़ा पूछ लिया। कहते आपने लेना है? तो सामने से जब अंकल एक थे जानने वाले, उन्होंने देखा तो फ़ौरन मुझे पहचान लिया, गोल्डियन वाले का बेटा है। उन्होंने काफ़ी बताया कि पाकिस्तान में नाम रहा है इनका, ऐसे तो गोल्डियन वाले का है। तो शायद बाबा आपका कहीं और भी नाम हो कोई आपको? बहुत पुराना शौकीन हूँ और लोग मुझे बड़े ही अच्छे से जानते हैं। बड़े बड़े लोग, हाँ, बहुत लोग मुझे जानते हैं, पुराने शौक करने वाले वो सब मुझे जानते हैं। देखें तो और तकरीबन 1992 से शौक कर रहा हूँ मैं। सबसे जो है ना अल्लाह का शुक्र है कि नाम है, लोग जानते हैं, इज़्ज़त करते हैं। हमने उस्तादों की इज़्ज़तें की हैं, उनसे सीखा है। और अब जो है आजकल की आजकल के लड़के तो कहते हैं कि हम बहुत बड़े उस्ताद हैं, खैर उनसे तो हमारा कोई मुकाबला नहीं है। बाकी हमने प्रॉपर शौक़ सीखा है, हमारा नेट उस्ताद नहीं है, हमारा बेसिक उस्ताद जो है ना, किताब हमारी यानी कि उस्ताद है। जो जिन उस्तादों से हमने सोचा है ना, उन्होंने तजर्बों के हिसाब से हमने सीखा है। और ये नहीं है कि नेट पर लगा लिया और देख लिया कि क्या है। अब तो बहुत जदीद दौर है, उस वक्त तो इल्म हासिल करना भी बहुत मुश्किल था। तो आपने कहते हो क्या नाम है, जब आपने ग्रे पैरेट किया आज दवाइयों से होता है, तब कोई दवाई नहीं थी? नहीं, तब नेचुरल डाइट के ऊपर जो है ना हमने ब्रीड करवाया। और बहुत मुश्किल काम था कहीं? बहुत ही मुश्किल, बहुत ही। चांसेस कितने थे कि पूरे पाकिस्तान में कितने चांस होते थे कि ये कोई ग्रे पैरेट का अंडा निकले? रखा हुआ हज़ारों लोगों ने था, सैकड़ों लोगों ने रखा हुआ था, हज़ारों ने तो नहीं, सैकड़ों लोगों ने रखा हुआ था, मगर ब्रीड नहीं करता था। तो इसकी नरमादी का ही नहीं पता चलता था। तो हमारे पास जो था वो सेक्सिंग करवाई थी हमने। जो ये वीटा फार्म का मालिक है ना, डॉक्टर टोनी, वो पाकिस्तान आया था तो अपने PhD की डिग्री कंप्लीट करने, तो उसने यहाँ पे सेक्सिंग शुरू की थी। तो उस वक़्त फिर हमने जोड़ा उससे टेस्ट करवाया था, सेक्स करवाया था। तो फिर वो पता चला नरमादी, पहले तो दोनों मेल ही मैंने रखे हुए थे, मुझे पता ही नहीं था कि ये दोनों मेल हैं। तो फिर वो बाद में मुझे उससे पता चला कि दोनों मेल हैं। फिर एक दोस्त के पास फ़ीमेल थी, उससे फ़ीमेल लेके आए। फिर मेहनत करी, 7 साल मेहनत करने के बाद फिर उसने जो है ना अल्लाह ने हमें कामयाबी दी और ब्रीड हुई थी। 7 साल में ब्रीड हुई आपको एक दफ़ा? 7 साल में फिर ब्रीड आई थी, 7 साल मेहनत करने के बाद ब्रीड आई थी। देखिए मगर साथ नहीं छोड़ा बाबा ने उसका तोते का कि अब बस भाई मैंने साल लगा लिया कुछ नहीं निकला, 1.5-2 साल लगा लिया कुछ नहीं निकला, इकट्ठे 7 साल लगाए हैं। तो आज देखे इकट्ठे वो 7 साल लगाए तो आज देखे
कामयाबी तो फिर मिलती है। ये देख कितने तोते हैं। अभी आपको तो नीचे का भी, आप अगर मेरे पुराने सब्सक्राइबर हैं जो पहली वीडियो देखी है उन्हें तो नीचे का भी पता है कितने ज़्यादा है। चलिए आज की वीडियो दोस्तों यहाँ तक थी। उम्मीद करता हूँ आपको मुझे वीडियो अच्छी लगी। वीडियो 100 सारी वीडियो थी। हमारे लिए दुआ करें, हमारे सारे परिंदों के लिए दुआ करेंगे कि अल्लाह ताला इन्हें शिफा दे, क्योंकि इतने एक्सपेंसिव है, थोड़ा सा झटका तो लगता ही है। तो आज की वीडियो यहाँ तक, अल्लाह हाफिज़।